हे एवरीवन, तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी ब्राइडल ज्वेलरी का रिव्यू जो कि मैंने मीशो से मंगवाया इन जस्ट ₹1260। 1260 रुपये में कंप्लीट ब्राइडल ज्वेलरी मिल जाती है जो कि बहुत ही सुंदर एंड बहुत ही प्रिटी सी है। इसमें आपको कंप्लीट सेट मिल जाता है जिसमें ईच एंड एवरीथिंग है लाइक चोकर सेट, रानी हार, नोज रिंग, ईयर रिंग्स, माथा पट्टी, पासा, हाथ फूल सब कुछ मिल जाता है। फुल रिव्यू के लिए आप चैनल पर जाके वीडियो देख सकते हो। ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, बाय बाय।